आज का क्या चैलेंज है? अरे ये केक खा लेता हूँ। अरे चिंकी ये क्या कर रही है? तुम बार बार चीटिंग करती रहती है। केक खा लिया? अरे कोई देखा तो नहीं? चलो इसके अंदर क्रीम भर के इसके डाल देता हूँ। चिंकी मैंने तो देख लिया, आप देखना मैं तुम्हें कौन सा पनिशमेंट देता। चिंकी तो चल गई। चलो ये 3 मिर्ची को इसके अंदर घुसा देता हूँ, कोई बताना मत। चिंकी तो वापस आ गई। चलो शुरुआत हो जाओ। रॉक पेपर सीजर। अरे ये तो देखते घुमाने से क्या आता है? अरे ये तो केक आ गया। चलो इससे बनाओ। हाँ मैं बनाता हूँ। ये कटुम कुट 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 कुट। चिंकी देखना मैं तुम्हारा चैलेंज कंप्लीट कर दूंगा और 20 सेकंड के अंदर ये केक रोल आइसक्रीम बना दूंगा। पर मेरा एक चैलेंज तुम्हें करवाना होगा। गाइस मेरा ये चैलेंज है कि आपको 2 सेकंड के अंदर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। देख तो बात ही बात में ये चॉकलेट आइसक्रीम बन के तैयार हो गया। चलो इसको देखते हैं ट्राई करके। चिंकी लो इसे खाओ। अरे इसे खा के देखता हूँ। अरे ये तो बहुत तीता है।